Very good morning, students. Today we are starting lesson number 4, The Voice of the Rain. The Voice of the Rain is a conversation between the poet and the rain as it falls from the heavens upon the earth. So let us start the poem, The Voice of the Rain. But before that, here I would like to tell you something about the poet. The poet of this poem is an American poet. He is an essayist, journalist, and one of the influential poet of American literature. He is also called the father of the free verse. Now, before starting the explanation of the poem, I would like to discuss about the title and the poetic device used in the poem. Poet is using device of personification. In the title of the poem, also poet used figure of speech, which is personification, as it is clearly we can see in the name of the poem, The Voice of the Rain. Personification means when you give a human quality to the non-living or non-human things, means जो नॉन लिविंग थिंग्स है जब आप उन्हें लिविंग थिंग्स की तरह मानने लगते हैं तो यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन माना जाता है. जैसा कि पोएट ने पोएम के नाम में कहा है, वॉइस ऑफ द रेन. यहाँ पर वॉइस जो है ये पर्सोनिफिकेशन है, क्योंकि वॉइस सिर्फ ह्यूमन बीइंग की होती है, रेन की हमें केवल साउंड सुनाई देती है. यहाँ पर पोएट कह रहे हैं कि रेन कुछ कह रही है और वो वॉइस हमें सुनाई दे रही है. So let us begin the chapter, The Voice of the Rain. And who art thou, said I, to the soft falling shower, which, strange to tell, gave me an answer as here translated. Here art and thou both are the words of archaic language. Here art means are and thou means you. Here I is poet who is making conversation with rain. तो poet हल्की हल्की जो बारिश हो रही है उससे पूछते हैं कि तुम कौन हो. फिर poet कहते हैं कि बहुत ही strange है, लेकिन rain ने मुझे reply भी दिया है, जिसे poet ने अपने शब्दों में एक poem के रूप में हमारे सामने present किया है. तो आइए देखते हैं rain ने क्या reply दिया है poet को. I am the poem of earth, said the voice of the rain. यहाँ पर बारिश की बूंदें कह रही है कि मैं धरती की पोएम हूँ. फिर बारिश कहती है, Eternal I rise, impalpable out of the land and bottomless sea, upward to heaven whence vaguely formed, altogether changed and yet the same. So students, here I would like to tell you meanings of hard words, like eternal means unending, whence means from, vaguely means something which is not clear, impalpable means something that we cannot touch, we can only feel, bottomless means baseless. बारिश कहती है कि मैं इटर्नल हूँ, मीन्स अनएंडिंग हूँ, मैं हमेशा हमेशा चलती रहती हूँ. बारिश कहती है कि जब मैं ट्रैवल करती हूँ तब आप लोग मुझे देख नहीं सकते हैं, क्योंकि मैं सी सरफेस से और लैंड से वाटर वेपर के फॉर्म में हेवन में चली जाती हूँ. यहाँ पर हेवन स्काई को बोला गया है, और वहाँ पर मेरी बहुत सी अनक्लियर वेग्स हैं, मेरे क्लाउड के फॉर्म में चेंज हो जाती हूँ, फिर भी मैं हूँ वही पानी की बूंद. I descend to lave the draughts, atomies, dust layer of the globe, and all that in them without me were seeds only latent unborn. Here descend means fall down or come down, draught
means sukha padna. Atom is refers to tiny particles of anything. Latent means hidden. And lev, to watch. तो बारिश कहती है कि जब मैं क्लाउड के फॉर्म में होती हूँ तो फिर मैं नीचे की तरफ गिरती हूँ, और जब मैं नीचे की तरफ गिरती हूँ तो सभी चीज़ों को धो देती हूँ, साफ़ कर देती हूँ. धूल मिट्टी सभी चीज़ें बारिश में साफ हो जाती हैं. और बारिश कहती है कि जितने भी सीड्स हैं, बीज जो हैं, जो अभी अनबॉर्न हैं, उगे नहीं हैं, उन्हें अभी पानी की ज़रूरत है. उन सभी अनबॉर्न सीड्स को मैं पानी प्रोवाइड करती हूँ जिससे कि उनकी ग्रोथ हो सके. एंड फॉर एवर बाई डे एंड नाइट आई गिव बैक लाइफ टू माई ओन ओरिजिन एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई इट. बारिश कहती है कि मेरा जो साइकिल है, मीन्स जो वाटर साइकिल है, हमेशा चलता रहता है. और बारिश कहती है कि मैं अपना ही ओरिजिन को दोबारा लाइव लिव करती हूँ, बार बार अपने ओरिजिन के प्लेस पर पहुँच जाती हूँ और इस प्रकार सभी चीज़ों को प्योरीफाई करके सुंदर बना देती हूँ. फॉर सॉन्ग इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस आफ्टर फुलफिलमेंट वंडरिंग रैग्ड एंड अनरैग्ड ड्यूली विथ लव रिटर्न्स. हियर रैग्ड और अनरैग्ड means whether care for or not. Here poet is making comparison of his own song with Wren. और दोनों में क्या similarities है वो भी poet यहाँ पर बता रहे हैं. तो poet कहते हैं कि उनके गीत जो वो produce करते हैं उनका birth place से issue होता है, means singer ही उसे तैयार करते हैं. बहुत से लोग उन गीतों को सुनते हैं, सराहते हैं, और गीत कई जगह घूमता है. फिर जब ज़्यादा से ज़्यादा पसंद किया जाता है तो फिर उस पोएट को उस लोगों के पसंद किए जाने के बदले में अवार्ड मिलता है. पर पोएट को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि कोई उसके गीतों को पसंद करे या ना करे. उसी प्रकार बारिश को भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, उसका तो केवल वाटर साइकिल ही चलता रहता है, चाहे कोई उसे पसंद करे या ना करे. इस तरह पोएट भी ये नहीं सोचते हैं कि उनके गीतों को पसंद कोई करे या उनके गीतों को कोई प्रेस करे या ना करे, ऐसी वे कोई आशा नहीं रखते हैं. तो इस तरह से पोएट अपने सॉन्ग में और रेन में सिमिलैरिटीज बताते हैं. सो स्टूडेंट्स, पोएम एंड्स हियर. नाउ इफ़ यू हैव एनी काइंड ऑफ क्वेश्चन, you are free to ask.